हाल ही में डब्ल्यूएचओ की तरफ से भारतीय कफ सिरप को जानलेवा बताया गया था। भारत में बने कफ सिरप को जानलेवा बताने के मामले में सरकार ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को अब जवाब दिया है। डब्ल्यूएचओ को ड्रग कंट्रोलर ने पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि गामिया में हुई मौतों को भारत में बने कफ सिरप से जोड़ने का आपका जल्दबाजी का निर्णय रहा। ड्रग्स कंट्रोलर ने कहा कि मेडेन फार्मास्यूटिक में बने जिन 4 कफ सिरप का जिक्र किया गया था उन्हें हमने अच्छे से पड़ताल लिया है और उसके अंदर कोई भी खराबी नहीं है। चारों प्रोडक्ट की क्वालिटी मानकों पर खरी उतरी है। हमारे यहाँ दवाओं और कॉस्मेटिक्स की निगरानी बहुत गंभीरता से की जाती है। अब आखिरी में देखना ये होगा कि डब्ल्यूएचओ की तरफ से इस पत्र का क्या जवाब दिया जाता है।